ओए जल्दी से जैकेट को पहन लेता हूँ। अरे ये लड़की कहाँ जा रही है, इसका पीछा करना पड़ेगा। अरे रुक जा, अरे ये कहाँ जा रही है? अरे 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 ये लिफ्ट में क्यों जा रही है, सीढ़ियों से क्यों नहीं जाती रे? अरे इसके साथ जाना पड़ेगा, पता नहीं कहाँ जा रही है। अरे ये गाड़ी की ओर जा रही है, लगता है कहीं घूमने जा रही है। अच्छा इसका पीछा करता हूँ, उसको नहीं पता चलेगा। अरे कहाँ जा रही है मेरे को बिन बुलाए? हाँ कहाँ जा रही है? अरे ये तो गाड़ी में भी बैठ गई। अरे ये तो आइसक्रीम खा रही है। अरे मेरे को भी दे दे आइसक्रीम। अरे यार मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। ये लड़की मेरे को आइसक्रीम दे दे थोड़ी सी। अरे चल भाग जा यहाँ से। अरे दे देना। तुझे सुना नहीं, तू नहीं जाएगा ऐसे, चल भाग यहाँ से। अरे ये क्या किया, आइसक्रीम नहीं देनी थी तो नहीं देती यार, मेरे को आसमान में क्यों भेज दिया?